पुणी आसुची बंगोपसागर एक लघुचाप जहाँ प्रभाव 24 घंटे राज्य 5टी जिला को वर्षा एवं 4 दिन पर्यंत राज्य में रहिबो वर्षा एवं 4टी जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी करिछि पानी विभाग एवं केउं केउं जिला मानको जानिबा आगरु एवं केउं राज्य रे अप्रबल वर्षा हेबार संभावना अछि से जानिबा आगरु एई वीडियो को प्रथमे देखुछ मन लाइक एवं सब्सक्राइब एवं कमेंट भी करंतु एमिति प्रथमे देखिबा पई वीडियो को सब्सक्राइब मध्य करंतु चलंतु जिमा पाणीपाग खबर आडको बंगोपसागर एक लघुचाप सृष्टि हेबा जहाँ प्रभाव आसंता 5टी जिले में प्रबल वर्षा और सारा राज्य में मेघुआ पाग रहिबा समस्त जिला गुड़िक वर्षार आकलन करा जायछि एवं दक्षिण और पश्चिम बंगोपसागर आंचलिक सृष्टि हेबार संभावना अच्छी यह प्रभाव आसंता 4 दिन पर्यंत राज्य में केतेक जिले में प्रबल और अति प्रबल वर्षा हेबार आशंका रही आसंता 24 घंटे राज्य में 5 जिले में ऑरेंज वार्निंग जारी करा जायछि बलांगीर कलाहांडी नुआपड़ा बरगढ़ जाजपुर यह परवर्ती समय राज्य में धामना धारणा और वर्षा हेबार संभावना अच्छी राज्य में परिस्थिति जारी होती 4टी जिले में ऑरेंज वार्निंग जारी करा जायछि जहाँ प्रभाव ओडिशा प्रबल प्रबल वर्षा 4टी जिला को अप्रबल वर्षा।